हेलो गाइस, स्वागत है आज की हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम करने वाले हैं BMW की 1250 बाइक की अनबॉक्सिंग। सो गाइस, काफ़ी ज़्यादा बढ़िया बाइक है। ये मैंने अमेज़ोन से ऑनलाइन मंगवाई है, तो लिंक इसका जो मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। काफ़ी ज़्यादा अच्छी बाइक है। इसके साथ के और भी काफ़ी सारे मॉडल आते हैं। तो यह बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पैकिंग की बात करें, काफ़ी ज़्यादा अच्छी पैकिंग है इसकी। बॉक्स में ये ट्रांसपेरेंट पैकिंग यार, इसमें काफ़ी शानदार लग रही है हमारी बाइक। तो यहाँ से मैं बॉक्स को करता हूँ ओपन। फटाफट बॉक्स से बाहर निकालते हैं और हमारी 1250 BMW की क्या ही खतरनाक लग रही है। तो यार, ये वाली बाइक जट प्रभजोत पाजी के पास है, जिस पे वो मोटो व्लॉगिंग करते हैं।